पिछले 18 महीनों में शटडाउन के दौरान न्यूयॉर्क सिटी के टाइम्स स्क्वायर में टिकट बूथ खाली पड़ा रहा लेकिन अब मजीद नहीं टाइम्स स्क्वायर में वापस आना अच्छा लग रहा है ये जानकर अच्छा लगा कि बूथ दोबारा खुल सकेगा क्योंकि ये टाइम्स स्क्वायर का एक तरह से लाजमी जुज्व है लिहाजा ये वाकई बहुत एक्साइटिंग है ब्रॉडवे थिएटर तौर पर अपनी मुकम्मल गुंजाइश के साथ 14 सितंबर से दोबारा खुल गए हैं बहुत से लोगों के लिए ये वापसी शहर में ज़िंदगी के दोबारा लौटने और फनुन लतीफ़ा से मुनसलिक लोगों को ब्रॉडवे की तारीख के तवील तरीन शट डाउन के इस गैर यकीनी इख्ताम के दरमियान भी इकट्ठा करने की ताकत की तरफ इशारा करती है What's really exciting. मेरे लिए जो चीज़ वाकई दिलचस्प है वो ये है कि लोग काम पर वापस आ रहे हैं क्योंकि ये उन लोगों के लिए मुश्किल वक्त था जो लाइव परफॉर्मिंग आर्ट्स के जरिए अपना रोजगार कमाते हैं ब्रॉडवे लीग एक तजारती एसोसिएशन है जो थिएटर के मालकान और प्रोड्यूसर्स की नुमाइंदगी करती है उम्मीद करती है कि इस फिल्म से नाजरीन को रागब करे जिसमें निन्यानवे ब्रॉडवे शोज की झलकियां शामिल हैं इसके साथ एक वेबसाइट भी शामिल है जो शो की मालूम और हिफाजती तदाबीर से मुतल मालूम मुहैया करती है कोविड अब भी अपना किरदार अदा कर रहा है सामीन को वैक्सीनेशन के सबूत दिखाने और मास्क पहनने की अब भी जरूरत होगी पर्दे के पीछे बहुत सी चीज़ें हो चुकी हैं। चाहे वो एयर कंडीशनिंग सिस्टम को बेहतर बनाना या तब्दील करना हो या नए फिल्टर्स जिनको इस्तेमाल के लिए हिदायात दी गयी है थिएटर का लोगों को इकट्ठा करने का मिशन ब्रायन मोरलैंड को पुरजोश करता है जो थॉट्स ऑफ अ कलर्ड मैन के प्रोड्यूसर हैं, एक ड्रामा जो इस सीजन में शुरू होगा ब्रॉडवे back... को इन गलियों में इन कम्युनिटीज में वापस लाना हमारे थिएटर्स का दुनिया भर के शायक से भरना हमारे बेकयार्ड्स में पड़ोसियों का वापस उन सीटों पर आना जबरदस्त बात होगी बहुत से अदाकारों की तरह लूक नाफेट ने पिछले साल का बेशर हिस्सा घर से काम करते हुए गुजारा लेकिन ब्रॉडवे के बारे में पुर उम्मीद रहने में कामयाब रहे गुजश्ता मौसम बहार में उन्होंने वी को बताया था ना तो हर कोई पहले से ज्यादा मजबूत होकर वापस आएगा और अब सब कुछ दोबारा खुल रहा है नाफेट के लिए आने वाले म्यूजिकल कॉर्नर ऑफ बिटर एंड स्वीट के लिए जाती तौर पर रिहर्सल करना उनकी तो ज्यादा है लोगों को देखना और साज के साथ गाना ये एहसास हैरत अंगेज है। हम बतौर एक माशरा बहुत सदमे से गुजरे हैं और हमें शफा की जरूरत है और मेरे ख्याल में थिएटर जाना इस शिफा याबी के अमल का हिस्सा है अब जल्द ही जब पर्दा उठेगा ये एक ऐसा एहसास है जो बिला शुबा बहुत से लोगों को महसूस होगा